गाइस आज तो मेरे को जाना है यारो दूध वाली लड़के के साथ मिलने के लिए यार। दूध वाली लड़के के पास जाके मेरे को उसका दूध पीना है। मेरी मतलब है उसको दूध देना है सिर्फ देना है। फाइनली गाइस अभी ना हम लोगों ने ले लिया है भाई दूध वाले के लिए दूध, ठीक है। वो देख सकते हो यार दूध वाली लड़की खड़ा है। मेरा दूध कहाँ है? हेलो दूध वाली लड़की। अभी तुम भी मेरा वीडियो ना डिलीट कर दो। क्या? तो परमिशन लिया था, ठीक है। वो कैप्शन में क्या दिया? दूध लड़की का दूध गिरा। हाँ तुम्हारा तो दूध गिर गया था ना। मेरा दूध था वो। हाँ तो किसका दूध था? लाया था। हाँ मतलब तुम्हारा ही तो हुआ ना। नहीं तुम वीडियो डिलीट करवा दो। ठीक है चलो डिलीट कर देता हूँ। छोड़ो डिलीट। और हाँ आज तो तुम्हारे लिए एक सरप्राइज भी लाया हो। क्या बोलो? ठीक है पहले आग बंद करो। ये लो तुम्हारा गिफ्ट। पकड़ो ना। यार मैंने लड़की का फिर से दूध गिरा दिया है भाई।